आज मैं तुम लोगों को बताऊंगा 3 ऐसे मॉडिफाइड ट्रैक्टर जो आप लोगों को पहचानना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं। और ये चैलेंज है, फर्स्ट वाला पहचान के दिखाओ। पॉसिबल ही नहीं है, पहचान लिया तो समझ जाओगे तुम लोग पक्के किसान हो। तो चलो शुरू करते हैं। नंबर 3 पे आता है ये वाला ट्रैक्टर, और ये है फोर्ड का 3600। पहचान लिया होगा। चलो शुरुआत है। सेकंड वाला पहचान के दिखाओ। नंबर 2 पे आता है ये वाला ट्रैक्टर। क्या ये भी पहचान लिया? तो फिर मैं भी बता देता हूँ, ये है प्रीत का 6049। और नंबर फर्स्ट वाला देखना चाहते हो और शिव जी के भक्त हो और चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो कर दो, और वीडियो को लाइक भी करी दो। कमेंट में जय श्री महाकाल भी लिख ही देना। और फर्स्ट वाला रहा ये पहचानना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये है सोनालिका 735।